जय शंकर प्रसाद की कहानियों में से लेकर आया हूँ उनकी पहली कहानी है अपराधी वनस्थली के रंगीन संसार में अरुण किरणों ने इटलाते हुए पदार्पण किया और वे चमक उठी देखा तो कोमल के और कुसुमों की पंखुरिया बसंत पवन के पेड़ों के समान हिल रही थी पीले परा का अंगराग लगने से किरणें पीली पड़ गई बसंत का प्रभात था युवती कामिनी मालीन का, का काम करती थी उसे और कोई न था वह इस कुसुम कानन से फूल चुन ले जाती और माला बनाकर कर बेचती कभी कभी उसे उपवास भी करना पड़ता पर वह यह काम न छोड़ती आज भी वह फूले हुए कचनार के नीचे बैठी हुई विकसित कामिनी कुसुमों को बिना बेदे हुए फंदे देकर माला बना रही थी भंवर आए गुनुगुना कर चले गए बसंत के दूतों का संदेश उसने न सुना मलय पवन अंचल उड़ाकर रूखी लटो को बिखरा कर हट गया मालिन बेसुद थी वो फंदा बनाती जाती थी और फूलों को फंसाती जाती थी द्रुत गति से दौड़ते हुए अश्व के पद शब्द ने उसे त्रस्त कर दिया वह अपनी फूलों की टोकरी उठाकर भयभीत होकर सिर झुकाए खड़ी हो गई राजकुमार आज अचानक उधर वायु सेवन के लिए आ गए थे उन्होंने दूर ही से देखा समझ गए कि यह युवती त्रस्त है बलवान अश्व वही रुक गया राजकुमार ने पूछा तुम कौन हो कुरंगी कुमारी के समान बड़ी बड़ी आंखें उठाकर उसने कहा मालिनी क्या तुम माला बनाकर बेचती हो यहाँ का रक्षक तुम्हें रोकता नहीं नहीं, यहाँ कोई रक्षक नहीं है आज तुमने कौन सी माला बनाई है यही कामिनी की माला बना रही थी तुम्हारा नाम क्या है कामिनी अच्छा तुम इसी माला को पूरी करो मैं लौट कर उसे लूंगा डरने पर भी मालिक डीट थी उसने कहा धूप निकल आने पर कामिनी का शोरभ कम हो जाएगा मैं शीघ्र राजकुमार चले गए मालिनी ने माला बना डाली किरणें प्रतीक्षा में लाल पीले होकर धवल हो चली राजकुमार लौटकर नहीं आए तब उसी ओर चली जिधर राजकुमार गए थे युवती बहुत दूर न गई होंगी कि राजकुमार लौटकर दूसरे मार्ग से उसी स्थान पर आए मालिन को न देकर पुकारने लगे मालिन और मालिन दुरागत कोकिल की पुकार सा वह उसके कान में पड़ा था वो लौट आई हाथों में कामिनी की माला लिए वह वन लक्ष्मी के समान लौटी राजकुमार उसी दिन सौंदर्य को सकुतूहल देख रहे थे कामिनी ने माला गले में पहना दी राजकुमार ने अपना कौशल उड़ीस खोलकर मालिन के ऊपर फेंक दिया कहा जाओ इसे पहनकर आओ आश्चर्य और से लताओं की झुरमुट में जाकर उसने आज्ञा कौशी वसन पहना बाहर आई तो उज्जवल की उसके अंग अंग पर हंसते हंसते लोट पोट हो रही थी राजकुमार मुस्कुराए और कहा आज से तुम इस कुसुम कानन की वन पालिका हुई हो स्मरण रखना राजकुमार चले गए मालिन किम कर्तव्य विमुट होकर मधुक वृक्ष के नीचे बैठ गयी बसंत बीत गया गर्मी जलाकर चली गई, गयी कानन में हरियाली फैल रही थी श्यामल घटाए आकाश में और शोभा धरनी पर एक सघन सौंदर्य का सृजन कर रही थी वन पालिका के चारों ओर मयूर घेर कर नाचते थे संध्या में एक सुंदर उत्सव हो रहा था रजनी आई वन पालिका के कुटीर को तम ने घेर लिया मूसलाधार वृष्टि होने लगी युवती प्रकृति का मत बेहल लाश्य था वन पालिका पर्ण कुटीर के वातायन से चकित होकर देख रही थी सहसा बाहर कंपित कंठ से शब्द हुआ आश्रय चाहिए वन पालिका ने कहा तुम कौन हो एक अपराधी तब यहाँ स्थान नहीं है विचार कर उत्तर दो कहीं आश्रय न देकर तुम अपराध न कर बैठो वन पालिका विचारने लगी बाहर से फिर सुनाई पड़ा विलंब होने से प्राणों की आशंका है वन पालिका निसंकोच उठी और उसने द्वार खोल दिया आगंतुक ने भीतर प्रवेश किया वह एक बलिष्ठ युवक था साहस उसकी मुखाकृति थी वन पालिका ने पूछा तुमने कौन सा अपराध किया है बड़ा भारी अपराध है प्रभात होने पर सुनाऊंगा इस रात्रि में केवल आश्रय दो कहकर आगंतुक अपना आर्द्र वस्त्र निचोड़ने लगा उसका स्वर विकृत और वदन निरस था अंधकार ने उसे और भी अस्पष्ट बना दिया था युवती वन पालिका व्याकुल होकर प्रभात की प्रतीक्षा करने लगी सहसा युवक ने उसका हाथ पकड़ लिया वह त्रस्त हो गई बोली अपराधी यह क्या अपराधी हूँ सुंदरी अब की बार उसका स्वर परिवर्तित था पागल प्रकृति पर्ण कुटी को घेर कर अपनी हंसी में फूटी पड़ती थी वह कर स्पर्श उन्मादकारी था कामिनी की धमनियों में बाहर के बरसाती नालों के समान रक्त दौड़ रहा था युवक के स्वर में परिचित था परंतु युवती की वासना के कुतूहल ने भय का बहाना खोज लिया बाहर कर का पालिका ने दूसरा हाथ युवक के कंठ में डाल दिया अंधकार हंसने लगा बहुत दिन बीत गए कितने ही बरस आए और चले गए वो कुसुम कानन जिसमें मोर सुख और पीठ फूलों से लदी झाड़ियों में विहार करते थे अब एक जंगल हो गया अब राजकुमार वहां नहीं आते थे अब वे स्वयं राजा है सुकुमार पौधे सूख सुक गए विशाल काय वृक्षों ने अपनी शाखाओं से जकड़ लिया उस वन में एक कोने में पर्ण कुटी थी उसमें एक स्त्री और उसका पुत्र दोनों रहते थे दोनों बहेलियों का व्यवसाय करते थे उसी से उनका जीवन निर्वाह होता पक्षियों को फंसाकर नागरिकों के हाथ वो बालक बेचा करता कभी कभी वृग शावक भी पकड़ लिया था एक दिन वन पालिका का पुत्र एक सुंदर कुरंग पकड़कर नगर की ओर बेचने के लिए ले गया उसकी पीठ पर बड़ी अच्छी बूटिया थी वो दर्शनी था राजा का पुत्र अपने टट्टू पर चढ़कर घूमने निकला था उसके रक्षक साथ थे राजपुत्र मचल गया किशोर मूल्य मांगने लगा रक्षकों ने कुछ देकर उसे छीन लेना चाह किशोर ने कुरंग का फंदा ढीला कर दिया वो छलांग बरता हुआ निकल गया राजपुत्र अत्यंत थे वो रोने लगा रक्षकों ने किशोर को पकड़ लिया वे उसे राज मंदिर की ओर ले चले वातायन से रानी ने देखा उसका लाल रोता हुआ लौट रहा है एक आंधी सी आ गई रानी ने समाचार सुनकर उस बहेलिया के लड़के को वेतों से पीटे जाने की आज्ञा दी किशोर ने बिना रोए चिल्लाए और आंसू बहाये बेतों की चोट सहन की उसका सारा अंग क्षत विक्षत था पीड़ा से चल नहीं सकता था मृगया से लौटते हुए राजा ने देखा एक बार दया तो आई परंतु उसका कोई उपयोग न हुआ रानी की आज्ञा थी वन पालिका ने राजा के निकल जाने पर किशोर को गोद में उठा लिया अपने आंसुओं से गाँव धोती हुई उसने कहा आह वे कितने निर्दयी हैं। फिर कई वर्ष बीत गए नवीन राजपुत्र को मृगया की शिक्षा के लिए लक्ष्य साधने के लिए वही नगर नगरोपकंठ का वन स्थिर हुआ वहाँ राजपुत्र किरणों पर पक्षों पर तीर चलाता वन पालिका को अब फिर कुछ लाभ होने लगा हिरणों को हांकने से पक्षों का पता बताने से कुछ मिल जाता है परंतु उसका पुत्र किशोर राजकुमार की मृगया में भाग न लेता एक दिन बसंत की उजली धूप में राजा अपने राजपुत्र की मृगया परीक्षा लेने के लिए सोलह बरस बाद उस जंगल में आए राजा का मुंह एक बार विवर्ण हो गया उस कुसुम कानन के सभी सुकुमार पौधे सूख कर लोप हो गए हैं। उनकी पेड़ियों में कहीं कहीं दो एक अंकुर निकलकर अपने प्राचीन बीज का निर्देश करते थे राजा स्वप्न के समान उस अतीत की कल्पना कर रहे थे आहेरियों के वेश में राजपुत्र और उसकी समवयस्क जंगल में आए किशोर भी अपना धनुष एक और खड़ा था कुरंग पर तीर छुटे किशोर का तीर कुरंग के कंट को भेद कर राजपुत्र की छाती में घुस गया राजपुत्र अचेत होकर गिर पड़ा किशोर पकड़ लिया गया इधर वन पालिका राजा के आने का समाचार सुनकर फूल खोजने लगी थी उस जंगल में अब कामिनी कुसुम नहीं थे उसने मधुक और दुर्वा की सुंदर माला बनाई यही उसे मिले थे राजा क्रोध से अनुमत थे प्रति हिंसा से कड़ कर बोले मारो बदिकों के तीर छूटे वह कमनीय कलेवर किशोर पृथ्वी पर लौटने लगा ठीक उसी समय मधुक मालिका लिए वन पालिका राजा के सामने पहुंची कठोर नियती जब अपना विधान पूर्ण कर चुकी थी तब कामिनी किशोर के शव के पास पहुंची। पागल से उसने माला राजा के ऊपर फेंकी और किशोर को गोद में बैठा लिया उसके निश्चित आंखें मौन भाषा में जैसे माँ माँ कह रहे थे उसने माँ हृदय में घुस जाने वाली आंखों में एक बार राजा की ओर देखा और भी देखा राजपुत्र का शव राजा एक बार आकाश और पृथ्वी के बीच में हो गयी जैसे वो कहा से कहा चले गए राजपुत्र का शोक और क्रोध वेग से बहती हुई बरसाती नदी की धारा में बुल्ले के समान बह गया उनका हृदय विषय शून्य हो गया एक बार सचेत होकर उन्होंने देखा और पहचाना अपना वही जीर्ण कोशे वन पालिका राजा कामिनी की आंखों में आंसू नहीं थे यह कौन था गंभीर स्वर में सर नीचे की वन पालिका ने कहा अपराधी तो दोस्तों ये कहानी कैसी लगी अच्छे लगी फोटो तो शेयर जरूर कीजिएगा जय श्री राम